नमस्कार दोस्तों, हिंदू टेक चैनल में आपका फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आप अपने मोबाइल में जो कि ऐसे अपना जो भी आवाज़ है वो बहुत कम आता है। इसमें अपना जो भी या तो पानी या फिर कुछ कचरा जाने के कारण ऐसे हमारा जो भी आवाज़ रहेगा, ऐसे आप कौन सा भी वीडियो वगैरह यहाँ पर देखते हो तो ऐसे हमारा जो भी वीडियो में वगैरह आवाज़ बहुत स्लो आ रहा है। तो इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व कर सकते हो, जो कि ऐसे हम जैसे अपना आवाज़ कर रहे हैं तो ऐसे हमारा जो भी आवाज़ रहेगा वो बहुत ही कम आ रहा है, और उसी तरह से दोस्तों ऐसे हमारा जो भी आवाज़ रहेगा वो नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व कर सकते हो, जो कि ऐसे हमारा जो भी आवाज़ है वो बहुत ही डाउन है, और इस प्रॉब्लम को किस तरह से कर सकते हो। तो दोस्तों क्या करना है, पहले यहाँ से हम अपनी सेटिंग वाले ऑप्शन में जाएंगे। सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद दोस्तों यहाँ से हमारा जो भी सेटिंग है वो पहले यहाँ पर आपको चेक कर लेनी है, जो कि यहाँ से हमारी जो भी सेटिंग है वो ओके है या फिर नहीं है। तो उसको देखने के बाद दोस्तों क्या करना है, यहाँ से आपको डायरेक्टली आपको यहाँ से अपनी जो भी आवाज़ है वो यहाँ से हम वापस ट्राई करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ से हमारी जो भी आवाज़ है वो कुछ इधर से इधर ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से आपको एक बार अपने जो भी आवाज़ है वो भी यहाँ पर चेक कर लेना है। चेक करने के बाद दोस्तों देख सकते हो यहाँ से हमारा जो भी आवाज़ है वो कुछ इधर से यहाँ से दिख रहा है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना जो भी आवाज़ है वो यहाँ से पहले अपनी सेटिंग के अंदर जाके यहाँ से हमारा जो भी मोबाइल के सेटिंग के अंदर जाएंगे, और यहाँ से हम अपना जो भी वो आवाज़ जो सेटिंग में से इसका आवाज़ है वो फुल किस तरह से कर सकते हो, जो कि ऐसे अपनी सेटिंग के अंदर से ही आपको एक ऐसा तरीका देखने को मिलेगा जिससे आप अपना जो भी वॉल्यूम वगैरह यहाँ पर फुल कर सकते हो। तो दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले यहाँ से आपको साउंड एंड वाइब्रेशन में जाना है। साउंड एंड वाइब्रेशन में जाने के बाद दोस्तों देख सकते हो इसके जो भी है यहाँ पर अपने जो भी अपने यहाँ पर अपने आवाज़ है वो कुछ इधर से यहाँ से आप कर सकते हो। उसी तरह से दोस्तों यहाँ से आप अपने मोबाइल में इसे भी आप फुल कर सकते हो। फुल करने के बाद दोस्तों नीचे की तरफ आपको एडिशनल सेटिंग देखने को मिलेगा। तो यहाँ से इस वाला ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ से हमारे सामने कुछ इधर से यहाँ से हमारी जो भी सेटिंग रहेगी यहाँ पर आपको टैप साउंड आप करना चाहो तो यहाँ से टैप साउंड भी कर सकते हो। जैसे ही आप बैक आओगे तो यहाँ से हमारा जो भी टैप साउंड में वाइब्रेट होगा। तो दोस्तों इसे हम क्या करते हैं, यहाँ पर कुछ इधर से इस टैप साउंड को यहाँ से हम रहने देते हैं, क्योंकि ये हमारा जो भी ओपन नहीं करना है। और उसी तरह से यहाँ से हमारा जो भी यहाँ पर आप कौन सा भी साउंड है वो डिलीट वगैरह यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ से हम क्या करेंगे, ये अपना टैप साउंड को यहाँ से हम बंद करेंगे। बंद करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ से साउंड इफेक्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही साउंड इफेक्ट पर क्लिक करोगे तो यहाँ से हमारा जो भी वॉल्यूम कंट्रोल वगैरह इधर आपके सामने देखने को मिलेगा। तो यहाँ से हमारा जो भी वॉल्यूम कंट्रोल वगैरह ओके रहेगा। तो यहाँ से आपको चेक कर लेना है। जैसे ही चेक करोगे तो यहाँ से नीचे की तरह एक ऑप्शन है, इस वाला ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ से ईयरफोन डालने के बाद ही यहाँ से अपने जो भी सिस्टम वाइज आप करना चाहोगे वो यहाँ से कर सकते हो। उतना करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको क्या करना है, अपना जो भी अंदर पानी या फिर कचरा अंदर जाए तो उसे किस तरह से यहाँ से आप निकाल सकते हो। तो दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले यहाँ से आपको अपने मोबाइल में कुछ इधर से एक आपको स्पीकर क्लीनर करके ऐप डाउनलोड कर लेनी है। ऐप डाउनलोड करने के बाद दोस्तों इस ऐप के बारे में आपको मैं बता दूंगा, जो कि ये स्पीकर है ये वाटर वगैरह यहाँ पर अपना जो भी अंदर पानी या फिर कचरा रहता है तो वो दोनों ऐसे इससे क्या रहता है, इसका जो भी हाई प्रेशर के कारण जैसे हमारा जो भी स्पीकर का आवाज़ है वो बहुत ही क्लियर और अच्छा आने लगता है। तो दोस्तों देख सकते हो उसी तरह से यहाँ से हम यहाँ पर आपको पूरी सेटिंग के अंदर यहाँ पर दिखाएंगे, और उसी तरह से यह हमारी जो भी ऐप रहेगी वो यहाँ से आपके सामने इधर ओपन हो जाने के बाद इसमें क्या सेटिंग करने पर अपना जो भी आवाज़ रहेगा वो यहाँ से आवाज़ रहेगा क्लियर आने लगेगा। जो भी आपका जो भी पहले नया जैसा आवाज़ आ रहा था उस तरह से आने लगेगा। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ से हम इस वाला ऑप्शन को ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ से स्टार्ट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पर स्टार्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आपके सामने परसेंटेज टाइप देखने को मिल जाएगा। परसेंटेज टाइप देखने के बाद दोस्तों यहाँ से हमारे सामने कुछ इधर से यहाँ से हमारा जो भी बैटरी वगैरह है यहाँ पर अपना जो भी अंदर कुछ भी कचरा वगैरह रहेगा तो वो यहाँ से रिमूव होने लगेगा। उसी तरह से यहाँ से 100% हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको स्टेप बाई इधर नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जो कि ऐसे 1 या 2 या 3 या 4 इधर नीचे आपको इधर जो जितने भी ऑप्शन रहेंगे वो इधर शो करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हो उसी तरह से यहाँ से आपके सामने अपना जो भी यहाँ पर परसेंट 100 हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ से हमारी जो भी आवाज़ रहेगा यहाँ से वो खुल जाएगा। जो भी हमारा आवाज़ रहेगा वो यहाँ से अपना जो भी आवाज़ रहेगा अच्छा तरह से यहाँ से आपको सुनाई देगा। तो दोस्तों उसी तरह से यहाँ से आपको थोड़ी देर वेट कर लेनी है। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ से 90 और यहाँ से 100 हो चुका है। 100 हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ से हमारा जो प्रॉब्लम रहेगा वो कुछ इसी तरह से येस वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही येस वाला ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो इसका जो भी रेटिंग है वगैरह यहाँ पर आपको रेटिंग देना तो दे देना। और उसी तरह से दोस्तों यहाँ से हम जो भी अपना इस वाला ऑप्शन पे हम वापस क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको स्टेप वाइज यहाँ पर अपना जो भी सेटिंग वाइज एक एक करके यहाँ से हमारा जो भी पॉइंट रहेगा वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसी तरह से दोस्तों यहाँ से हम इसे स्टॉप करके यहाँ से हम दूसरा वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से हमारे सामने हमारा जो भी साउंड है उसे आपको फुल कर लेना है। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ से हम जैसे इसे स्टॉप करने के बाद दोस्तों इसे हम फुल कर देंगे। फुल करने के बाद दोस्तों इस वाला ऑप्शन का आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से हमारे सामने हमारा जो भी रहेगी यहाँ पर अपनी जो भी ऑप्शन रहेगा
वो यहाँ से 100% तक यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। उसी तरह से इसे स्टॉप करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम जैसे ही इसे स्टॉप करेंगे तो यहाँ से हमारे सामने हमारा जो भी ऑप्शन रहेगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ से आपको जो भी यहाँ पर अपना स्पीकर पानी वगैरह यहाँ पर रिमूव होने लगेगा। तो उसी तरह से दोस्तों यहाँ से आपके सामने कुछ इधर से यहाँ से आपको वीडियो को वॉच करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर अपना जो भी रहेगा ऑप्शन यहाँ पर शो करेंगे। तो दोस्तों उसी तरह से यहाँ से हम वीडियो को यहाँ पर वॉच कर लेंगे पहले। तो दोस्तों उसी तरह से वॉच वीडियो वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, या फिर नहीं हुए तो यहाँ पर हम इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से हम इस वाला ऑप्शन पे वापस क्लिक करेंगे। और यहाँ से हमारे सामने हमारा जो भी यहाँ पर इस वाला ऑप्शन पे आपको यहाँ पर सेटिंग वाइज यहाँ पर आपको चेक कर लेना है। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ से हमारा जो भी मोबाइल है वो बहुत सारा वाइब्रेट हो रहा है। वाइब्रेट होने के कारण यहाँ से हमारा जो भी अंदर पानी या कचरा रहेगा वो बाहर निकल जाएगा। जो भी यहाँ से हमारा जो भी मोबाइल रहेगा वो बहुत ही सारा वाइब्रेट होगा, और यहाँ से अपना जो भी मोबाइल रहेगा वो यहाँ से आपके सामने बहुत ही अच्छी तरह से वाइब्रेट करेगा। और यहाँ से वाइब्रेट होने के कारण हमारे कचरा वगैरह यहाँ से कचरा या फिर पानी अंदर रहेगा तो वो ऑटोमेटिकली बाहर आ जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ से इसमें इसी तरह से यहाँ से आपको यहाँ पर 100 तक हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा जितना भी पानी या कचरा रहेगा वो यहाँ से ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा। और उसी तरह से दोस्तों ऊपर की साइड में क्लिक करोगे तो यहाँ पर इसकी जो भी सेटिंग वगैरह देखने को मिल जाएगी। उसी तरह से इसे पहले स्टॉप करते हैं। स्टॉप करने के बाद दोस्तों देख सकते हो यहाँ से इसकी सेटिंग भी इधर देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर इसकी सेटिंग के हिसाब से यहाँ से आप भी इसे कंट्रोल या इसकी रेटिंग प्राइवेसी पॉलिसी वगैरह देख सकते हो। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करना।